बोकारो में मौसम के लगातार बदलते मिजाज का असर लोगों की सेहत पर साफ दिखाई देने लगा है। जिले में मौसमी बीमारियों और वायरल संक्रमण के मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। सदर अस्पताल में सर्दी, खांसी और बुखार से पीड़ित मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। एक सप्ताह पहले ही जिला प्रशासन ने हीट वेव को लेकर एडवाइजरी जारी की थी, लेकिन इसके बावजूद लोग बीमार पड़ रहे हैं। अस्पताल के उपाधीक्षक डॉक्टर NP सिंह ने बताया कि गर्मी और हीट वेव के कारण मरीजों की संख्या बढ़ी है। अस्पताल में उपचार की समुचित व्यवस्था की गई है। उन्होंने लोगों को अधिक मात्रा में पानी पीने, पानी युक्त फलों का सेवन करने और शरीर में पानी की कमी नहीं होने देने की सलाह दी है। साथ ही किसी भी प्रकार के लक्षण दिखने पर तुरंत चिकित्सकीय परामर्श लेने की भी अपील की है। अभी बारिश का सीजन शुरू नहीं हुआ है, मगर मौसमी बीमारी का कहर लोगों को झेलना पड़ रहा है। सर्वप्रथम जो हीट स्ट्रोक होता है, उसमें लोग अगर लिक्विड समय लेते रहें, थोड़ा थोड़ा करके कोई भी लिक्विड पे, ऐसा नहीं है कि उसमें मीठा ही पेय हो और नमकीन पेय हो, सामान्य पानी भी एक तरह का पेय है। अगर आप गर्मी के समय में पूरे अच्छे से अपने को कवर करें और समय समय पर भोजन भी लें और पानी का पूर्ण उपयोग करें, तो आप मौसमी बीमारी जो सबसे भयावह है हीट स्ट्रोक, उससे आपका बचाव हो सकता है। क्योंकि डिहाइड्रेशन बहुत बड़ा चीज है, उसी से 10 बीमारियां शुरू होती है। जैसे आपका वाइटल जो है, चाहे वो हार्ट हो, चाहे लंग्स हो, चाहे लीवर हो, चाहे किडनी हो, जो डिहाइड्रेशन के बाद जो सिक्वेली देखने को मिलता है कि एक्यूट शॉक में पेशेंट चला जाता है। शॉक को कम्बैट करने के लिए समय आपके पास, आपके हाथ में खुद उपचार उपलब्ध है, तो आप शीतल पेय कोई जरूरी नहीं, सामान्य पेय जिसमें मीठा हो या नमकीन हो, कोई भी चीज जो सुलभ हो, छाछ है, नारियल पानी है, सामान्य जल है, सबको सेफ वाटर ड्रिंकिंग हम लोग। घर रहने का मकान भर नहीं, ये खुशियों की तिजोरी है। दरवाजे पर दस्तक देता पड़ोस, खिड़कियों से उमड़ आता आसमां, तारों में उलझी ऐसी ना जाने कितनी दास्तां। कहती हैं चले डायमंड सिटी, एक सफर हम सफर के साथ अपने घर तक। डायमंड सिटी, लाइफ लॉन्ग बॉन्डिंग, 500 से ज्यादा खुशहाल डायमंड परिवार। जल्दी करें, सिर्फ 200 फ्लैट बाकी। आज ही बुक करें अपना आशियाना। क्रिकेट के विश्व मंच पर छा रही हैं रांची की प्रतिभाएं। इन प्रतिभाओं को संवार रहा है जेके इंटरनेशनल क्रिकेट एकेडमी। अनुभवी कोच की देखरेख, सुविधाओं से लैस जेके क्रिकेट एकेडमी अनुशासन और आत्मविश्वास का विश्वास भरा सफर।